क्या आपने कभी गौर किया मेंढक बारिश आने से पहले ही टर्राने लगते हैं, लेकिन ऐसा क्यों होता है? असल में मेंढकों के पास एक सुपर पावर होती है। वो मौसम में होने वाले प्रेशर के बदलाव को महसूस कर सकते हैं। जब हवा का दबाव गिरता है यानी बारिश करीब होती है तो मेंढक एक्टिव हो जाते हैं और तेज से टर्राने लगते हैं। ये उनका नेचुरल रडार होता है। तो अगली बार अगर मेंढकों की टर्राहट ज्यादा सुनाई दे, समझ जाइए बारिश आने ही वाली है। ऐसे और मजेदार फैक्ट्स के लिए सब्सक्राइब करें।